आज दोपहर को 2:10 पीएम लोकल टाइम में हुआ बड़ा सैड एंड अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट की खबर मिला है एआई मक्तोम इंटरनेशनल एयरपोर्ट से सारा देश में मातम छाया हुआ है। दुबई एयर शो में भाग लिया गया भारत के स्वदेशी निर्मित एलसीए तेजस फाइटर जेट एक एरियल डिस्प्ले का दौरान हादसा का शिकार हुआ, जिसमें फेटल इंजरीज के चलते एक जाबाज पायलट की मौत हुआ है। इंडियन एयरफोर्स ने तुरंत कोर्ट ऑफ इंक्वायरी की ऑर्डर पास किया टू डिटरमाइन द एक्चुअल कॉज ऑफ द इंसिडेंट। मार्च 2024 जैसलमेर के बाद यह तेजस का दूसरा क्रैश है। जहां गवर्नमेंट इंडियन तेजस के एक्सपोर्ट प्लेन को पुश करने में व्यस्त है, वहां यह हादसा भारत के स्वदेशी फाइटर जेट प्रोग्राम को बेशक 5 साल पीछे ढकेल दिया है।